वेरी गुड। 10% में लगभग में 50% ठीक है। रिजल्ट है सैटिक नर्व को रिलीज करने के लिए। और यहाँ पर बैक पेन L4 L5 S1 में जो भी प्रॉब्लम वो ठीक हो जाएगी। पेशेंट से एक बार गहरी सांस लेने को कहता हूँ। छोड़िए, एक्सेल, एक बार और छोड़िए, रिलैक्स, गुड। थोड़ा मोबाइल का इस्तेमाल कम कीजिए, बहुत मोबाइल चलाते हो। ये पूरा इनके नेक में जो है बहुत ज़्यादा पेन होता होगा और ये कई बार सिर पे भी चढ़ जाता है ना, इसकी वजह से बीपी हाई भी हो जाता है। और यहाँ पर डिजीनेस या फिर जो है कह सकते हैं साइनस या विजन प्रॉब्लम भी हो जाती हैं, लेकिन इसमें माइग्रेन तक पेन हो जाता है। अब इनको दिक्कत होती होगी क्योंकि इनका एडजस्टमेंट सही नहीं है, तो ढीला रखो। गुड, वेरी गुड। हम नेक को भी वेरी गुड एडजस्ट कर देते हैं और मैंने नेक पेन में भी इनको एडजस्टमेंट कर दिया है। वाले पैर पे हिप बोन है और इसको जो हम लोग पैरों की लेग लेंथ बराबर करके देखते हैं। गुड, अभी भी बराबर नहीं हुई, रिलैक्स, गुड। छोड़िए, रिलैक्स, गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। डीप ब्रीथ, गहरी सांस लीजिए, एक्सेल, छोड़िए, रिलैक्स, रिलैक्स। और एक गहरी सी आवाज़ मिलेगी देखने को, गुड। वो पैर सीधा रखो, बस एक बार गहरी सांस लो। यहाँ चलते हैं, पैल्पेट करके देखते हैं बोन्स को, है ना, और इनको अलाइनमेंट करते हैं और गुड, गुड, गुड। इन सबको थ्रस्ट करते हैं अच्छे से, है ना। बाकी पैरों की लेग लेंथ को चेक करने जा रहे थे, पैर अभी भी छोटे बड़े मेरे को नज़र आ रहे हैं। गुड, वेरी गुड। थोड़ा ऊपर हो जाइए, वेरी गुड, गुड। उल्टा लेटिए, बाकी स्पाइन को चेक करते हैं। बोन्स को एडजस्ट करने के लिए मैं भी एक टूल का इस्तेमाल करने जा रहा हूँ और ये टूल जो है जहाँ पर पेन कर रहा था वहीं पर करूँगा और इसको हल्का सा हिट करते हैं और इसके हिसाब से इंटेंसिटी इसका जो वो भी फोर्स होता है वो भी हम सेट कर लेते हैं। सभी जगह का अलग अलग रहता है ना, तो वर्टिब्री इसके सामने जो हमको लगता है जहाँ जहाँ एडजस्ट करना चाहिए। भैया पीछे हाथ रखो। तो कई बार नेक में भी इनके पेन है ना। मैंने ये भी एडजस्ट किया है। लेग लेंथ इक्वल करने के लिए चलते हैं। तो अब इससे जो है पैरों की लेग लेंथ को चेक करते हैं और देखते हैं कि पैर इक्वल हुए या नहीं। गुड, अभी पैर इक्वल हो चुके हैं। बाकी आप देख सकते हो नॉर्मली पोजीशन में मैंने कोई पैर छोटा बड़ा भी खींचा नहीं है। मैं अभी यहाँ से ठीक करता हूँ, है ना। गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, गुड। बस एंकल को चलते हैं। गुड, गुड, वेरी गुड। ठीक, शोल्डर्स को एडजस्ट करते हुए एल्बो को, गुड, वेरी गुड। ठीक है, सामने देखो। कितने साल पुराना दिक्कत है ये? 2.5 साल पुराना दिक्कत है ये। ठीक है, एक बार ज़रा शोल्डर को यहाँ रखिए।
इसको भी रखिए। दोनों शोल्डर को पीछे करके सिर के पीछे हाथ रखो दोनों शोल्डर से। गुड। मैं इसको एडजस्ट करता हूँ। गुड। ढीला रखो नीचे से, शरीर छोड़ दो ढीला। गुड। एक बार और। वेरी गुड, वेरी गुड। थोड़ा नेक को ढीला छोड़ो, सीधे बैठना, ढीला छोड़ दो। वेरी गुड, गुड। एक बार आप ज़रा सामने मेरे खड़े हो जाइए, इधर आके थोड़ा इधर से हो जाइए, इधर से कर दूँ, ठीक है। सिर के पीछे रो, छोड़ दो, छोड़। थोड़ा आगे बढ़ो, थोड़ा सा, बस। चलते हैं, फिर से एडजस्ट करते हैं, जो डीकम्प्रेशन करते हैं स्पाइन को। शरीर को नीचे ढीला छोड़ देना, ऊपर को ऊपर, मेरे ऊपर, ठीक है। बिल्कुल आप मत चलना पैरों से, बिल्कुल नहीं। गुड, गुड, वेरी गुड। जो भी आपको ट्रीटमेंट दिया है ना, ये टोटल मैनुअली था। और इसके बाद मैंने जो ट्रीटमेंट किया आपको, अब एक बार चल के फिर के देखो, अच्छे से महसूस करो क्या जो दर्द हो रहा था वो अभी भी हो रहा है ना। देखो कैसा लग रहा है आपको करने के बाद। दर्द तो नहीं हो रहा है, थोड़ा भी नहीं हो रहा है अभी दर्द। क्या दर्द नहीं हो रहा है थोड़ा भी अभी। ठीक है, वेरी गुड। अभी जब आप ट्रीटमेंट कराए तो आपकी बॉडी में दर्द हो रहा था? कितना हो रहा था? इस साइड बहुत ज़्यादा दर्द और हाथों में, गर्दन में? ये साइड मतलब पूरा दर्द हो रहा था। अब कैसा लग रहा है आपको? ठीक लग रहा है। अच्छा, क्या नाम है आपका? नीलम कुमार। सच्ची बताओ लोगों को कि वास्तव में जो मैंने कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट किया है आपको कैसा लग रहा है कराने के बाद? अभी करवाया तो ठीक लग रहा है, ठीक लग रहा है, बोल रहा था अभी दर्द बहुत कम है। हाँ, फिर भी 100% में पूछे तो आप कितना अभी पहली सेटिंग में आप महसूस कर रहे हैं कि आराम मिल गया? 100% में लगभग में 50% ठीक है अभी। 50% ठीक है। अभी मैंने कोई आपको ऐसा तो नहीं है कि मैंने बहुत ज़्यादा लंबा ट्रीटमेंट चलाया हो, केवल अभी मैंने पहली बार किया है। कितनी देर का ट्रीटमेंट किया अभी मैंने आपको? 10 मिनट का होगा। मात्र 10 मिनट किया है। अभी ये 50% बता, बिना किसी सर्जरी, बिना किसी मेडिसिन, बिना कुछ खिलाए पिलाए, है ना। जो भी किया मैंने हाथ से किया है। और ये मैं जो कैंप कर रहा हूँ वो छत्तीसगढ़ में है ना, रायपुर में। तो ये भी काफ़ी दूर से आए हैं और मैं भी काफ़ी दूर से आके इनको ट्रीटमेंट दे रहा हूँ। आपको अगर ऐसी कोई सेवा चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताइए, जाके अपॉइंटमेंट लीजिए, आपका भी ट्रीटमेंट संभव है। तो कब से थी ये दिक्कत आपको? 2.5 साल से। 2.5 साल से। दवा दारू कुछ कराया आपने इससे पहले? बहुत किया। अच्छा, किस किस तरह का ट्रीटमेंट आप करा चुके हैं पहले? और ट्रीटमेंट में वही आयुर्वेदिक दवाई है। आयुर्वेदिक और सब ट्राई कर लिया है। मतलब सभी कुछ ट्राई कर लिया? ठीक है, हो सकता है आवाज़ हल्की आ रही हो, माइक थोड़ा नीचे है। तो इन्होंने काफ़ी कुछ ट्राई किया, उसके बाद अभी 50% ठंड में आए हैं मेरे पास और मैं भी आया हूँ। 50% बता रहे हैं, ईश्वर चाहे इनको जल्दी पूरा ठीक करे, है ना। और मैं पूरा इनका सहयोग करता हूँ, बाकी भी बचा हुआ जो ट्रीटमेंट है वो भी मैं पूरा करता हूँ, है ना। मैं अपनी तरफ से बताना चाहूँगी कि आप भी एक बार ट्राई करें, इलाज करवा कर देखें। क्या आपने मेरे पे विश्वास किया? कैसे करके किया आपने? पहले फीस जो पहले ही पे कर रखी थी शायद, है ना, थोड़ा बहुत। तो कैसा लगा कि आपको कि बाद में ट्रीटमेंट हो पाएगा? जो मैंने समय बताया कितने दिन में आऊँगा, 1 महीने में, तो वो क्या संभव सही हुआ? बताया था लेकिन 2 महीने बाद बता रहे 1 महीना बताया, लेकिन मैंने 2 महीने बाद आया। बिल्कुल झूठ नहीं बोल रहे हैं, सही बोल रहे हैं। समय ऐसा होता है, देखो कहीं बाहर जाते हैं तो सब कुछ मैनेजमेंट करना पड़ता है। क्लिनिक भी संभालते हैं हम लोग, बाकी पर्सनल प्रॉब्लम्स भी होती हैं, इधर उधर जाना है, आना है, और भी लोगों को देखना है, तो थोड़ा टाइम ऊपर नीचे हो जाता है, कई बार जल्दी भी हो जाता है। तो इन्होंने सही बताया, थोड़ा सा मैं लेट हो चुका, लेकिन बाकी मैं आया ज़रूर। और जो भी इनका मैंने पैसा लिया है वो ऐसा नहीं कि असफल रहा हो। मैंने जो पैसा लिया उसको मैं ट्रीटमेंट देने आया, चाहे वो कुछ भी सही, मैं इनको ट्रीटमेंट देने आया हूँ। अगर आप भी अपना ट्रीटमेंट लेना चाहते हो तो बुक एंड अपॉइंटमेंट कीजिए और अपना ट्रीटमेंट भी लेने के लिए तैयार हो जाइए। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों। एक बार ज़रा लेटना।